हेलो दोस्तों, आज का व्लॉग शुरू करते हैं पहाड़ों से। स्वागत है आपके अपने चैनल मन की व्लॉग्स में। आज मैं घूमने आया हूँ एक बेहतरीन खास जगह पर, इन हरे भरे पहाड़ों में, जो यहाँ आके मौसम और हरियाली को देख के मजा ही आ गया। अभी यहाँ पे मैं लेता हूँ कुछ फोटो और हरे भरे पहाड़ों के मजे। यहाँ पे आके ऐसा लग रहा है जैसे कोई जन्नत में आ गए। यहाँ के पहाड़ और मौसम को देख के खुशी हो गई। और अब मैं बनाऊंगा सौरभ जोशी से भी अच्छा व बेहतर व्लॉग। चलो मिलते हैं अगले व्लॉग में, और वीडियो में लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि अगले व्लॉग की